हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो के हम बात करने वाले हैं कि एग्जॉस्ट मोटर जो पूरी तरह से जो जाम हो चुकी है, तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ चुकी है और इसका जो बेरिंग के अंदर प्रॉब्लम है तो उसको कैसे चेंज इसको करने वाले हैं। तो हमने सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, पीछे वाला जो ढक्कन है वो आसानी से आपको खोल लेना है। हमें दिखाई देगा कनेक्शन, इसके जो जॉइंट है आपको कैसे निकालने है। आपको जो कनेक्शन चाहे तो फोटो ले सकते हो, चाहे इसका जो निशान लगा सकते हो, जिससे आपको जो वापस लगाए तो आपको जो है दिक्कत ना हो। तो हमने यहाँ पे क्या इसके अंदर निशान लगा दिया। निशान लगाने के बाद जो कैपेसिटर के जो वायर है वो हमने आसानी से जो अलग कर लिया है। अलग करने के बाद हमने टी की सहायता चाबी की सहायता से जो है इसको जो पीछे वाला जो नट है वो हमने आसानी से खोल लिया है। खोलने के बाद हमने जैसे इसको जो है यहाँ पे सापट की ओर मारा तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो कवर और स्टेटर है वो पूरी तरह से जो बाहर आ चुका है। तो इसके अंदर पीछे वाले के अंदर जो बेरिंग से हमने टी की सहायता से इसको मार के जो आसानी से जो है राउटर को भी हमने बाहर निकाल लिया है। बाहर निकालने के बाद आपको जो सबसे पहले आगे वाला जो बेरिंग खोल, आपको जो है घर के अंदर आपको जो छीनी होगी तो छीनी की सहायता से आपको जो है हथौड़ी के मार के जो आप बेरिंग को जो है बाहर निकाल सकते हो। पीछे वाला जो आपको बेरिंग पुलर की सहायता से जो आपको बाहर से जो दो का बेरिंग वो भी आपको बाहर निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसके अंदर आगे वाला जो बेरिंग वो हम यहाँ पे डालेंगे। तो 6202 का जो बेरिंग होता है वो हम जो यहाँ पे सापट के द्वारा जो है या निपल की सहायता से हम इसको जो है अंदर ठोक देंगे। और पीछे वाला जो बेरिंग है वो भी हम जो यहाँ पे इसके अंदर थोड़ी की सहायता से जो है इसके अंदर हमने पैक कर दिया है 6202 का पीछे वाला। फिर हमें यहाँ पे क्या करना है, इसके अंदर पीछे वाला जो ढक्कन है वो हमें यहाँ पे ले लेना है और इसके अंदर आप स्टेटर डाल देना है। पहले आपको याद रखना है कि इसका जो नट है वो आपको जो है आपस में जरूर मिला लेना है। मिलाने के बाद हमने जैसे इसके अंदर राउटर डाला, राउटर डालते ही जो इसके अंदर आसानी से इसका राउटर जो फिट हो चुका है। लेकिन जो पीछे वाला जो शीट है वो अभी तक भी लूज है। तो हमने यहाँ पे इसको जो क्या किया, इसके अंदर हमने यहाँ पे चोरसी की सहायता से इसको जो है शीट को जो है पूरी आसानी से हमने फिट कर दिया है। फिट करने के बाद आपको जो राउटर दोबारा डाला तो आप देख सकते हो कि हमारा जो राउटर है वो पूरी आसानी से जो है अंदर घुस चुका है। घुसने के बाद आपको ऊपर वाला ढक्कन लगा देना है, नट आसानी से मिला देने हैं। मिलाने के बाद जो जिस तरह हमने यहाँ पे इसके नट खोले थे उसी तरह आपको जो नट को जो वापस इसके अंदर फिट कर देना है। करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी बारी आ गई कनेक्शन की। तो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले आपको कनेक्शन मैंने बता दिया था कि आपको याद और फोटो वगैरह ले लेना है, जिससे आपको को जो है वापस लगाने में कोई दिक्कत ना हो। और इसके अंदर जो कैपेसिटर है वो पूरी तरह से पुराना हो चुका है, तो हम इसके अंदर नया लगाने वाले हैं। तो हम अच्छी क्वालिटी का जो है यहाँ पे इसके अंदर कैपेसिटर लगाने वाले। तो इसके अंदर जो कैपेसिटर लगता है वो 6 MFD का जो कैपेसिटर लगता है। तो इसके अंदर हमने कैपेसिटर लगा दिया है। लगाने के बाद जो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो जाम वाली जो प्रॉब्लम थी वो पूरी तरह से जो खत्म हो चुकी है। अगर आप ऐसी ट्रिप घर बैठे आते हो तो हमारे यूट्यूब चैनल इजी रिपेयर टिप्स को आप सब्सक्राइब करना ना भूले। यहाँ पर ऐसी नॉलेज वाली जो वीडियो मिलती रहती है।